तो नमस्कार भाई लोग, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और सबसे पहले आप सभी व्यूअर को मेरी तरफ से दिल से धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने जो प्यार इस चैनल पे और इस चैनल के वीडियो पे दिखाया है, उसके लिए मैं आप लोगों का दिल से शुक्रगुजार हूं। और आप लोगों की ही बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि बोट का अवंती वाट 3600 की जो है वो रिव्यू दिखाया जाए और उसका जो है अनबॉक्सिंग साउंड टेस्ट कराया जाए। तो आप लोगों की डिमांड को मद्देनज़र रखते हुए आज मैं आपके लिए, आपकी फरमाइश पर आपके लिए बोट का अवंती वाट 3600 लेकर आया हूँ, जो कि मैंने अमेज़ॉन से 10,999 की प्राइस पे बाई किया हुआ है। और इस समय जो इसका करंट प्राइस है वो 14,999 चल रहा है। क्योंकि ये मैंने सेल पे लिया था तो उस टाइम मुझे इस पे काफ़ी भारी डिस्काउंट मिला, तो मैंने इसको परचेज़ कर लिया। तो बात करते हैं इस साउंड बार की। ये साउंड बार जो है वो 500 वाट साउंड आउटपुट पावर आरएमएस के साथ आने वाला साउंड बार है, जिस पे आपको कहीं भी डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग या कोटिंग कहीं भी नहीं दिखाई पड़ेगी। बट ये साउंड बार जो है वो वर्चुअल 5.1 साउंड बार है, और ये जो है वर्चुअल साउंड स्टेज क्रिएट करके आपको देता है। तो इस साउंड बार के बारे में और ही बात की जाए तो इस साउंड बार का जो मेन यूनिट है वो इसका सबवूफर यूनिट है। यानी सारे जो इसके कंट्रोल हैं वो आपको सबवूफर यूनिट में ही मिलेंगे। साउंड बार में आपको कोई भी कंट्रोल वगैरह नहीं मिलता है। और मेन हाईलाइट इस साउंड बार का, जो सबसे ज़्यादा मेन हाईलाइट है, वो इसका ये टच पैनल है। यानी हाँ जी, ये टच पैनल जो है, सही सुना आपने, इसमें जो है इस साउंड बार में, इस सबवूफर में आपको टच कंट्रोल मिलता है, जो कि अन्य किसी साउंड बार में आपको नहीं मिलता है। तो आपको इसमें जो है ये सारी चीज़ें, ये बटन नहीं है, ये टच कंट्रोल है। आप देखेंगे ये इधर से कंट्रोल होता है इसे टच करने पे। तो इसका ये मेन हाईलाइट है। और बात की जाए साथ ही साथ इस साउंड बार की सबवूफर यूनिट की ड्राइवर के साइज़ की, तो इसमें जो है वो 6.5 mm 6.5 इंच का सबवूफर ड्राइवर दिया गया है। और साउंड बार की बात की जाए तो इसमें जो है वो 2.25 इंच के 6 ड्राइवर दिए गए हैं इस साउंड बार में। और वही चीज़ जो है वो सेटेलाइट स्पीकर में वही साइज़ का ड्राइवर लगाया गया है। आउटपुट पावर की बात की जाए तो 500 वाट आरएमएस पावर आउटपुट के साथ आने वाला ये साउंड बार। फ्रिक्वेंसी रिस्पांस की बात की जाए तो 40 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी रिस्पांस इस साउंड बार की निकल के आती है। और साथ ही साथ सिग्नल टू नॉइज रेशियो की बात की जाए तो 70 डेसिबल 70 डेसिबल के अराउंड ये प्रोड्यूस, मतलब नॉइज जो है वो डिसेबल करता है। और साथ ही साथ इम्पीडेंस की बात की जाए तो 4 ओम 6 + 8 ओम इंटू 2 + 4 ओम इंटू 1। और ब्लूटूथ रेंज की बात की जाए तो अबाउट 10 मीटर इसकी ब्लूटूथ रेंज है, जिससे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ब्लूटूथ वर्जन की बात की जाए तो 5.3। और कनेक्टिविटी की बात की जाए तो सारे कनेक्टिविटी पोर्ट इसमें आपको मिल जाएंगे, जैसे कि HDMI, ARC, ऑक्स, ब्लूटूथ, ऑप्टिकल, ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। तो चलिए अब मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए सबसे पहले इस साउंड बार का क्विक अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ।
अब मैं आपको ले चलता हूँ इस साउंड बार के फर्स्ट लुक और बॉक्स कंटेंट की तरफ, जो कि इस प्रकार है। मैट फिनिशिंग के साथ ट्रायंगल शेप में आने वाला ये साउंड बार आपको लोहे की स्पीकर ग्रिल के साथ सामने की तरफ से इस तरह से दिखाई पड़ेगा, और ऊपर की साइड से आपको पियानो ब्लैक फिनिश के साथ शाइनिंग दिखने को मिल जाएगी। बैक साइड से ये साउंड बार आपको कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेगा, और साथ में इस पे आपको वॉल माउंट के लिए 2 सॉकेट दिए गए हैं, जिससे आप इसे आसानी से वॉल माउंट कर सकते हैं। साउंड बार को अटैच करने के लिए इसमें 3 सॉकेट दिए गए हैं, जो कि कलर कोडिंग के हिसाब से आपको सबवूफर से अटैच करने होंगे। सेटेलाइट स्पीकर की बात की जाए तो वही ट्रायंगल शेप में इसका सेटेलाइट स्पीकर दिया गया है, और वायर की बात की जाए तो वायर की जो लेंथ है वो अबाउट 20 फुट के आसपास है। सबवूफर यूनिट की बात की जाए तो इस साउंड बार का सबवूफर यूनिट जो है वो अन्य साउंड बार से थोड़ा सा ह्यूज निकल के आता है, बट ड्राइवर की जो साइज़ है वो 6.5 इंचेस की ही है, और सामने से पियानो ब्लैक फिनिश, मैट फिनिशिंग नहीं की गई इसमें, और डिस्प्ले जो है वो इसमें सबवूफर यूनिट में ही आपको देखने को मिलेगी। और कंट्रोल की बात की जाए तो वो भी आपको साथ ही साथ सबवूफर यूनिट में मिलने वाले हैं, जो कि टच कंट्रोल पैनल होने वाले हैं। इस साउंड बार की जो मेन हाईलाइट है वो यही है कि इसमें आपको टच कंट्रोल पैनल मिलते हैं, जिसे आप प्रेस करके आसानी से यूज कर सकते हैं। बेस रिफ्लेक्टर पोर्ट की बात की जाए तो इस पे जो है वो अंदर से जाली लगाई गई है, जिससे कोई भी नुकसान न पहुंचे, और कनेक्टिविटी के लिए आपको इसमें सारे जो पोर्ट हैं वो कलर कोडिंग के हिसाब से दिए गए हैं। तो आपको पोर्ट में जो है वो कौन सा वायर इंसर्ट करना है उसको लेकर आपको ज़रा सी भी परेशानी नहीं होने वाली है। तो सारे वायर को जो है वो बारी बारी में अटैच कर दे रहा हूँ, जो कि आपको कुछ नहीं करना है। रेड वाला रेड में, वाइट वाला वाइट में, ग्रीन वाला ग्रीन में, पर्पल वाला पर्पल में, और ब्लू वाला ब्लू में अटैच कर देना है। बाकी सारा काम आपका हो गया। तो ये सिंपल सा अटैचमेंट और सिंपल सा सेटअप इस साउंड बार को लेकर होने वाला है। अब बात की जाए पूरे कंटेंट की तो ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा बॉक्स कंटेंट। रिमोट की बात की जाए तो वही टिपिकल स्टाइल बोट का ही रिमोट है, तो बोट वाले स्टाइल में कोई भी चेंज नहीं किया गया है। और वॉल माउंट 2 AAA बैटरी ऑक्स केबल। सबसे पहले साउंड टेस्ट कराता हूँ। निकला तेरे पीछे गोरिये, मैं तो सिर ते पंजाब चक्की फिरदा। कैसा लगा साउंड टेस्ट? मज़ा आया? एक्चुअली नहीं, क्योंकि आपने जो एहसास किया वो एक सिंगल माइक की मदद से एहसास किया, तो आपको वो फील नहीं होने वाला है जो कि मैंने यहाँ पर बैठ के फील किया। तो घबराइए मत, मैं हूँ और बताऊँगा आपको कि एक्चुअल एक्सपीरियंस इस साउंड बार को लेकर कैसा रहा। तो चलिए बात करते हैं इस साउंड बार की। तो ये साउंड बार जो है बहुत ही शानदार क्लियरिटी के साथ साउंड
आपको प्रोड्यूस करके देता है। और कहीं से भी आपको बेस जो है वो ओवर सैचुरेटेड यानी हैवी बेस नहीं लगेगी, जहाँ पे आपको ऐसा लगे कि मूवी के दौरान या एक्शन सीक्वेंस के दौरान आपको जो है वो कोई भी बीट जो है वो मिस होती नज़र आए। यानी डायलॉग जो है वो आपको पूरी तरह से क्लियर सुनाई पड़ने वाले हैं। अब वोकल्स डिलीवरी जो है वो भी बहुत ही शानदार इस साउंड बार की है। बट जेब्रोनिक जितने 5.1 चैनल वाले जो साउंड बार हैं, जैसे 9500 WS प्रो, उस जैसा एक्सपीरियंस जो है वो इस साउंड बार से नहीं आता। बट अगर आपने उस साउंड बार को कभी यूज नहीं किया तो आपको इससे ज़रा सा भी निराशा नहीं होने वाली है, क्योंकि मैंने कई साउंड बार यूज किए हैं तो उस सिनेरियो में मुझे जो है वो एहसास हो ही जाता है कि इससे बेटर वो या उससे बेटर वो। बट आपने अगर कभी नहीं यूज किया होगा तो आपको ये साउंड बार ज़रा सा भी निराश नहीं करने वाला है। दिस इज़ द गुड साउंड बार। बट बात की जाए तो अगर ये आपको 10 से 11 हज़ार की प्राइस पे उपलब्ध होता है तो ही आपके लिए बेहतर होगा, अदरवाइज आप और भी चॉइस है। तो चलिए अब मैं आपको मूवी क्लिप सुनाता हूँ और उसमें आप फील करिए कि ये साउंड बार जो है वो डायलॉग डिलीवरी यानी वोकल्स डिलीवरी को कैसे कितनी शानदार तरीके से प्रोड्यूस करता है। तो चलिए सबसे पहले मूवी क्लिप की तरफ चलते हैं। दाढ़ी पठान के घर पे रखोगे तुम्हें मानाबाजी के लिए पठान तो आया। तो जस्ट अभी आप लोगों ने इस साउंड बार से मूवी क्लिप का साउंड टेस्ट एंजॉय किया और आशा करता हूँ कि आपको मज़ा आया होगा। बट आपको अगर ज़रा सा भी कहीं से मज़ा ना आया हो तो उसका जो मेन रीज़न है वो ये है कि आपने जो एक्सपीरियंस लिया है वो माइक की मदद से लिया हुआ है। बट इसका वर्चुअल एक्सपीरियंस जो लिया गया है वो मेरे द्वारा लिया गया है। तो मैं आपको बताता हूँ इस साउंड बार का वर्चुअल एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो इस साउंड बार का जो एक्सपीरियंस रहा मूवी के दौरान वो ऑसम रहा है, एक नंबर का निकल के आता है। आपको बेस को लेकर आपके मन में जो डाउट है वो मैं क्लियर कर देता हूँ कि बोट के जितने भी साउंड आते हैं नॉर्मल से नॉर्मल, हाई से हाई, बेस की कमी आपको कहीं से भी नहीं मिलने वाली है। तो ये इनका तो सबसे प्लस वाला पॉइंट हो जाता है, क्योंकि ये जो हाई बेस है इनके सारे साउंड बार के वो हाई बेस ही रहती है। तो ये साउंड बार जो है वो बेस्ट है। बट अगर आपको इसको जो है बहुत बड़े रूम में यानी हॉल में लगाना है तो ये आपको थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि उस सिनेरियो में जो इसकी वायर है सैटेलाइट चैनल की वो भी 20 फुट के अराउंड दी गई है। बट बड़े हॉल में आपको ये थोड़ा सा जो है वो कॉन्स लगेंगी। बट आपका रूम अगर 10x10 या 10x12 या 15 का है तो आपको इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और बात की जाए इस साउंड बार के कॉन्स की तो इस साउंड बार में मुझे तो कोई भी कॉन्स नहीं दिखाई पड़ता है सिवाय HDMI केबल को छोड़कर। बाकी ये साउंड बार जो है वो ठीक ठाक परफॉर्म कर देता है अगर आपको 11 हज़ार की प्राइस पे मिल जाता है। और इसमें आपको एक चीज़ और भी जो है वो अच्छी ये लगने वाली है, क्योंकि इसमें जो है वो ये सैटेलाइट चैनल जो वायरलेस नहीं है तो इसमें किसी भी तरीके से आपको लैग वगैरह नहीं देखने को मिलेगा। बट एक चीज़ इस साउंड बार को लेकर रही है कि आप अगर म्यूजिक लवर हैं तो आप इस साउंड बार को मैं ज़्यादा कंसीडर करूँगा। आप अगर मूवी और वेब सीरीज़ के लवर हैं तो इसको थोड़ा सा आप अवॉइड कर सकते हैं। बट उस सिनेरियो में भी आपको ये मतलब जैसे आप इसको बाय ही करते हैं तो ये आपको ऐसा नहीं कि पूरी तरह से निराश कर देगा। बट जब आपने कई साउंड बार यूज किए होंगे तो उस सिनेरियो में इसमें आपको थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ ऐसा लगेगा। जब आप पहली बात तो होता क्या है कि आपको एक साउंड बार चाहिए ना कि 10, तो आप निसंकोच कोई भी एक ले लीजिए और आपको उससे पूरा भरपूर मज़ा मिलेगा। आप किसी और को ना तो सुनेंगे ना तो कंपेयर करेंगे, तो आपके पास जो होगा उसी को आपको बेस्ट मान के चलना है और वही आपके लिए बेस्ट होगा। तो यही था इस साउंड बार को लेकर मेरा एक्सपीरियंस। आशा करता हूँ कि आपको ये साउंड बार और ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो
इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप भूलेंगे ही नहीं। और फिर मैं इसी तरह का कोई कंटेंट लेकर आपके लिए हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय हिंद।